क्या सोच रहे हो? क्या तुम वो सपना भूल गए जो तुमने देखा था? क्या तुम वो प्रॉमिस भूल गए जो तुमने खुद से किया था? वो तकलीफ, वो दर्द जो तुम्हें तुम्हारे अपनों ने दिए थे? नहीं ना। तुम खुद से रोज ये कहते हो कि मैं करूंगा, लेकिन कब? कब तक खुद को यूं ही समझाते रहोगे कि कभी ना कभी हो ही जाएगा? अगर तुम्हें कुछ करना है तो आज से नहीं, अभी से अपने अंदर वो ताकत लाओ जिससे तुम उन सब के मुंह बंद करवा सको जो तुम्हें कहते थे कि तुम नहीं कर पाओगे।